हाँ आज खुश तो बहुत हो गए, ऐसा मेरी मम्मी ने मेरे से कहा। क्यों? क्योंकि आज मेरे लिए आया था गद्दा। उसको देख के मैं बहुत खुश हुआ। मुझसे ज़्यादा एक्चुअली मम्मी खुश थी, क्योंकि उन्हें लगा कि अब मैं अपने ही गद्दे पे अपने मैट्रेस पे सोऊंगा, उनके बगल में उनके बिस्तर पे नहीं सोऊंगा। पर वो एक्चुअली उनकी गलतफहमी है, ऐसा हो नहीं सकता, हो नहीं सकता। खैर, थैंक यू बाग संवार वालों, जिन्होंने हमारे लिए सोच करके गद्दा बनाया। चलो कोई तो है जो हम लोगों के लिए सोच के कुछ चीज़ें बनाता, नहीं तो दुनिया आजकल अपने में ही लगी पड़ी हुई है। तो भाई सभी लोग मंगाओ, गर्मी के हिसाब का गद्दा है ये, और आराम से मस्ती से गर्मी इंजॉय करो।